नमस्कार दोस्तों, अगर आपको अपच की दिक्कत रहती है, आपका खाना नहीं पचता है, जिसकी वजह से आपको ब्लोटिंग रहती है, आपके पेट में दर्द रहता है, आपका पेट फूला-फूला रहता है और आपके गैस बनती है और उससे आप बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, तो इस वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखें क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एरिस्टोज़ाइम कैप्सूल्स के बारे में, जो कि बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है इनका। इस वीडियो में हम इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जानेंगे, इसके यूज़ क्या हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या-क्या हो सकते हैं, इसका डोज़ क्या होना चाहिए जिससे कि आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिले। तो वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखें फॉर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले बेसिक्स के बारे में बात कर लेते हैं। एरिस्टोज़ाइम कैप्सूल्स हैं, ये एरिस्टो कंपनी का प्रोडक्ट है। 86 रुपये इसकी कॉस्टिंग होती है 15 कैप्सूल की। और अगर हम इसके की इंग्रेडिएंट या मेन इंग्रेडिएंट की बात करें तो दो इसके अंदर मेन इंग्रेडिएंट होते हैं, दैट इज़ फंगल डाइस्टेस एंड पेप्सिन। यहाँ पर डाइस्टेस का काम होता है, बेसिकली एसिड को बूस्ट करता है ये स्टमक के अंदर, जिसकी वजह से फूड का ब्रेक डाउन होता है, न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करने में हेल्प मिलती है। वहीं पे जो पेप्सिन होता है ये स्टमक एंजाइम होता है, जो कि अनडाइजेस्टेड फूड को डाइजेस्ट होने में हेल्प करता है, जो कि आप इन दोनों की हेल्प से एक हेल्दी डाइजेशन को ये प्रमोट करने का काम करता है एरिस्टोज़ाइम कैप्सूल्स। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इसके क्या-क्या यूजेस एंड बेनिफिट्स होते हैं एरिस्टोज़ाइम कैप्सूल के। दोस्तों सबसे पहले नंबर पे ये एसिडिटी, ब्लोटिंग एंड बर्पिंग को रिड्यूस करने का, घटाने का काम करता है। उसके अलावा स्टमक इन्फेक्शंस को भी रिड्यूस करने का काम करता है। स्टमक इन्फेक्शन से अगेंस्ट ये फाइट करता है। यहाँ पर जो डाइजेस्ट होता है बेसिकली स्टमक के एसिड को बूस्ट करके आपके फूड को ब्रेक डाउन करने में और न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब करने में, न्यूट्रिएंट्स को हेल्प करता है। वहाँ पर ही ये एपेटाइट को भी इंक्रीज़ करने का काम करता है। आपको भूख नहीं लगती है तो वहाँ पर भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और जहाँ पर पेप्सिन की अगर बात करें तो ये स्टमक एंजाइम होता है जो बेसिकली अनडाइजेस्टेड फूड को डाइजेस्ट होने में हेल्प करता है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। दोस्तों ये डाइजेस्टिव डिसऑर्डर कॉज कर सकता है, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम कॉज कर सकता है, एपेटाइट स्टिमुलेट कर सकता है अगर आप इसे इसकी डोज से ज़्यादा कंज्यूम करते हैं या फिर अपने डॉक्टर की एडवाइस से नहीं लेते हैं तो। और मैं यहाँ पर एक नोट ऐड कर दूँ, आपको इसे एम्प्टी स्टमक बिल्कुल भी कंज्यूम नहीं करना है। और चलिए अब क्विकली बात कर लेते हैं इसका डोज क्या होना चाहिए। तो दोस्तों आपको इसको आफ्टर फूड हमेशा कंज्यूम करना है। आप इसे दिन में 2 बार ले सकते हैं, सुबह और शाम को। दोस्तों आशा करते हैं आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही हो। ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।